Hello guys, welcome back to my channel. Today I am going to replace my bike chain setup with the roller orange kit. Here is the product. It's a basically orange colored chain and it's a power coated color, so it will not rust easily and it's a high performance chain. Obviously it is better than normal genuine Bajaj chain. Let's open the box. देखते हैं क्वालिटी कैसा दिया है और क्या क्या चीज़ अंदर है. चलो. ऊपर में रेयर वाला स्प्रॉकेट दिया है. देख के तो ठीक ठाक क्वालिटी लग रहा है. देख. अच्छा. हाथ में तो लेके तो अच्छा क्वालिटी लग रहा है. देखते हैं कितना दिन चलता है गाड़ी में लगा के. और ये मेन चेन है. इसमें तो ऑलरेडी लुब्रिकेंट दे के रखा है कंपनी वाले. और छोटा वाला स्प्रॉकेट फ्रंट स्प्रॉकेट ऑलरेडी मिडिल पे ऑलरेडी दे के रखा है. ये 14 टीथ वाला होगा. चलो इसको इंस्टॉल करते हैं बाइक पे, फिर दिखाते हैं. आई थिंक पूरा स्विंग आर्म को खोलना पड़ेगा बाइक का, फिर इंस्टॉल कर सकते हैं. चलो प्रोसेस देखते हैं. नया वाला स्प्रॉकेट में 41 टीथ थे और पुराना वाला में 39 टीथ थे और बाकी सब सेम है, कुछ दिक्कत नहीं है. फ्रंट स्प्रॉकेट में 14 टीथ है, 14 टीथ है और पुराना वाला में भी 14 ही था. तो ज़्यादा कुछ दिक्कत नहीं होगा. जस्ट परफॉर्मेंस में थोड़ा प्रॉब्लम या बोल सकते कि टॉप एंड थोड़ा कम हो जाएगा और इनिशियल पिकअप थोड़ा ज़्यादा हो सकता है. देखते हैं इंस्टॉल करके कुछ फ़र्क समझ में आता है या नहीं आता. फाइनली इंस्टॉल हो गया. अभी ऐसा लुक निकल के आ रहा है, देखने में तो सही लग रहा है.